जय श्री राम भाई। आज ना हम आपको एक ऐसा देसी नुस्खा बताता हूँ, जिंदगी में कोई कफ सिरप की जरूरत नहीं पड़ेगी। खांसी छाती में जितना भी बलगम है या सर्दी जो भी है, बहुत प्यारा तरीका बता रहा हूँ। क्या करना है, पहले पानी को कढ़ाई में डालना, उसके अंदर थोड़ा सा गुड़ डाल देना, उसके बाद हरी इलायची का पाउडर, अजवाइन और काली मिर्च इनको डाल देना, थोड़ी देर इनको घुमाना। फिर इसके बाद इसमें क्या डालना है काला नमक और अदरक का पाउडर। अब इसको 3 से 5 मिनट इसको पका लेना। अब पकाने के बाद क्या करना है, आधा चम्मच सुबह गर्म पानी के साथ, आधा चम्मच रात को सोने से पहले। जितना भी बलगम जमा है या खांसी है या सर्दी है, 2 दिन में क्लियर हो जाएगी।